हेलो अवंतिका जी, आपका फ़ोन बज रहा है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो अवंतिका जी, आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो अवंतिका जी, आप कहाँ पर भेजे हो? किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, अर्जेंट बात करना है। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो अवंतिका जी, प्लीज स्पीक अप द कॉल। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए।